राइफलमैन कुलभूषण मंता, 52वीं बटालियन दी राष्ट्रीय राइफल्स मरणोपरांत। गंभीर चोट के बावजूद उन्होंने बड़ी बहादुरी से जवाबी कार्रवाई की एवं एक आतंकवादी को जिंदा पकड़वाया। अपने अदम्य साहस से वे अंत सांस तक आतंकवादी की गोलाबारी का जवाब देते रहे और अंततः वीर गति को प्राप्त हो गए। सपना सजाया था जो दरिया जीनी रे जीनी